लालन गीतम यानी प्यार दुलार का गीत। तो सबसे पहले हम इस गीत का सस्वर गायन करते हैं। उदिते सूर्ये धरणि विहसति, पक्षी कूजति कमलम विकसति, नदति मंदिरे उच्चैढक्का, सरितः सलिले सेलति नौका, सरितः सलिले सेलति नौका। पुष्पे पुष्पे नानारंगा, तेषु डयन्ते चित्रपतंगा, वृक्षे वृक्षे नूतनपत्रं, विविधैर्वर्णैर्विभाति चित्रं, विविधैर्वर्णैर्विभाति चित्रम्। धेनुः प्रातर्यच्छति दुग्धं, शुद्धं स्वच्छं मधुरं स्निग्धं, गहने विपिने व्याघ्रो गर्जति, उच्चैस्तत्र च सिंहः नर्दति, उच्चैस्तत्र च सिंहः नर्दति। हरिणोऽयं खादति नवघासं, सर्वत्र च पश्यति सविलासम्, उष्ट्रः तुङ्गः मन्दं गच्छति, पृष्ठे प्रचुरं भारं निवहति, पृष्ठे प्रचुरं भारं निवहति। घोटकराजः क्षिप्रं धावति, धावन समये किमपि न खादति, पश्यत भल्लुकमिमं करालं, नृत्यति थतथै कुरु करतालं, नृत्यति थतथै कुरु करतालम्। लालन गीतम यानी प्यार दुलार का गीत। उदिते सूर्ये धरणि विहसति, पक्षी कूजति कमलम विकसति, नदति मंदिरे उच्चैर्ढक्का, सरितः सलिले सेलति नौका। इसका अन्वय है सूर्य उदिते धरणि विहसति, पक्षी कूजति कमलम विकसति, मंदिरे उच्चैर्ढक्का नदति, सरितः सलिले नौका सेलति। अर्थात सूर्य उदिते सूर्य उदय होने पर, धरणी यानी पृथ्वी, विहसती हंसती है, मुस्कुराती है, पक्षी कूजती पक्षी चहचहाते हैं, कमलम विकसती कमल खिलता है, मंदिरे यानी मंदिर में, उच्चैहि जोर जोर से, ढक्काहा यानी नगाड़े, नदती बजते हैं, सरितः सलिले नदी के जल में, नौका सेलती नाव चलती हैं। इसका हिंदी अर्थ है सूर्य उदय होने पर पृथ्वी मुस्कुराती है, पक्षी चहकते हैं, कमल खिलते हैं, मंदिर में जोर जोर से नगाड़े बजने लगते हैं और नदी के जल में नाव चलने लगती हैं। ये इस पद्यांश से संबंधित कठिन शब्दार्थ। पुष्पे पुष्पे नाना रंगाः, तेषु डयन्ते चित्र पतंगाः, वृक्षे वृक्षे नूतन पत्रम, विविधैर्वर्णैर्विभाति चित्रम। इसका अन्वय है पुष्पे पुष्पे नाना रंगाः सन्ति, तेषु चित्र पतंगाः डयन्ते, वृक्षे वृक्षे नूतन पत्रम वर्तते, विविधैः वर्णैः इदं चित्रम विभाति। अर्थात पुष्पे पुष्पे यानी पुष्प पुष्प पर, अर्थात प्रत्येक फूल पर, नाना रंगाः अनेक रंग, संति हैं, तेषु उन पर, चित्र पतंगाः यानी तितलियां, डयन्ते उड़ रही हैं, वृक्षे वृक्षे यानी वृक्ष वृक्ष पर, अर्थात प्रत्येक वृक्ष पर, नूतन पत्रम नया पत्ता, नए नए पत्ते, वर्तते है, विविधैः वर्णैः विविधैः यानी अनेक, वर्णैः रंगों से, इदम चित्रम यह चित्र, विभाति सुशोभित हो रहा है। इसका हिंदी अर्थ है फूलों पर अनेक रंग हैं, यानी अनेक रंगों के फूल हैं और उन फूलों पर तितलियां उड़ रही हैं, प्रत्येक वृक्ष पर नए नए पत्ते हैं, अनेक रंगों वाला यह चित्र यानी प्रकृति का चित्र बहुत सुंदर लग रहा है। ये इस पद्यांश से संबंधित कठिन शब्दार्थ। धेनुः प्रातर्यच्छति दुग्धम, शुद्धम स्वच्छम मधुरम स्निग्धम, गहने विपिने व्याघ्रो गर्जति, उच्चैस्तत्र च सिंहः नर्दति। इसका अन्वय है धेनुः प्रातः शुद्धम स्वच्छम मधुरम स्निग्धम च दुग्धम यच्छति, गहने विपिने व्याघ्रः गर्जति, तत्र च सिंहः उच्चैः नर्दति। धेनुः यानी गाय, प्रातः प्रातः काल, सुबह, शुद्धम शुद्ध, स्वच्छम स्वच्छ एकदम साफ, मधुरम मीठा, स्निग्धम मुलायम चिकना, च और दुग्धम दूध, यच्छति देती है, गहने विपिने घने जंगल में, व्याघ्रः गर्जति बाघ गरजता है, तत्र च यानी और, तत्र वहां,
यानी उस जंगल में सिंह शेर उच्चैः जोर से नर्दति दहाड़ता है। इसका हिंदी अर्थ है प्रतिदिन प्रातः गाय शुद्ध स्वच्छ मधुर और मुलायम दूध देती है। घने जंगल में बाघ गरज रहा है और वहां पर यानी उसी जंगल में शेर जोर जोर से दहाड़ रहा है। ये इस पद्यांश से संबंधित कठिन शब्दार्थ। हरिणो यम खादति नव घासम सर्वत्र च पश्यति सविलासम उष्ट्रः तुंगः मंदम गच्छति पृष्ठे प्रचुरम भारम निवहति। इसका अन्वय है अयम हरिणः नव घासम खादति सर्वत्र च सविलासम पश्यति तुंगः उष्ट्रः मंदम गच्छति पृष्ठे च प्रचुरम भारम निवहति। अर्थात अयम हरिणः यह हिरण नव घासम नया घास खादति खा रहा है सर्वत्र च यानी और सर्वत्र सभी जगह चारों ओर सविलासम आनंद से पश्यति देख रहा है। तुंगः यानी ऊंचा उष्ट्रः ऊंट मंदम धीरे धीरे गच्छति जा रहा है पृष्ठे च यानी और पृष्ठे यानी पीठ पर प्रचुरम यानी अत्यधिक भारम बोझ निवहति ढो रहा है। इसका हिंदी अर्थ है यह हिरण नई उगी हुई घास को खा रहा है और चारों ओर बड़े आनंद से देख रहा है। ऊंचा ऊंट धीरे धीरे जा रहा है और अपनी पीठ पर बहुत अधिक बोझ ढो रहा है। ये इस पद्यांश से संबंधित कठिन शब्दार्थ। गोटक राजः क्षिप्रम धावति धावन समये किमपि न खादति पश्यत भल्लुकम इमम करालम नृत्यति थथथई कुरु करतालम। इसका अन्वय है गोटक राजः क्षिप्रम धावति सह धावन समये किमपि न खादति इमं करालम भल्लुकम पश्यत एषः थथथई नृत्यति त्वं करतालम कुरु। अर्थात गोटक राजः यानी घोड़ों का राजा यानी श्रेष्ठ घोड़ा क्षिप्रम बहुत तेज धावती दौड़ता है सह यानी वह घोड़ा धावन समय दौड़ते समय किमपि कुछ भी न खादती नहीं खाता है इमम इस करालम भयंकर भल्लुकम भालू को पश्यत देखो एषः यह यानी यह भालू थथथई अर्थात ताथई करके नृत्यति नाच रहा है तुम करतालम कुरु करतालम यानी ताली कुरु यानी करो अर्थात तालियां बजाओ। इसका हिंदी अर्थ है घोड़ा तेज दौड़ रहा है और दौड़ते समय वह कुछ भी नहीं खाता है। इस भयानक भालू को देखो यह था थई करके नाच रहा है तुम ताली बजाओ। ये इस पद्यांश